अनिल बामनिया नाम वालों के लिए बहुत ही प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को भी किसी अन्य नाम का अगर रिंगटोन या शायरी बनवाना है तो नाम लिखे कमेंट करें। अनिल बामनिया जी कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं? आपका फ़ोन आया है, क्या पता यह खुशखबरी हो, इसलिए बार बार फ़ोन आ रहा है। कृपया फ़ोन उठाइए, जल्दी से बात कीजिए। अनिल बामनिया देर ना कीजिए, कोई आपसे अपने दिल की बात शेयर करना चाहता है। प्लीज़ पिक अप द फ़ोन, अनिल बामनिया।